आयोजन के बारे में। आज शरद पूर्णिमा है। बर्फानी आश्रम पताल भैरवी मंदिर में बर्फानी दादाजी की कृपा से, माता रानी की कृपा से यहाँ पे रात के खीर प्रसाद का वितरण किया जाता है। रात भर यहाँ पर लोग आके जगते हैं और उसके बाद सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में इसका वितरण होता है, जिसमें श्वास से संबंधित जो तकलीफ है लोगों की, वो यहाँ पर दवाई साथ में खीर के डाल के दी जाती है, जिससे यहाँ बहुत से लोगों को खाली छत्तीसगढ़ भारत में नहीं विदेश में लोगों को लाभ मिला है। तो दूर दूर से लोग आते हैं। यहाँ 25 से 30 हज़ार के बीच की यहाँ पे लोगों की जो है भक्तों की भावनाएं जुड़ी हुई है, जो रोज़ एक दिन आते हैं और यहाँ पर अपने आस्था से जो दवाई लेते हैं खीर के साथ में, जिससे उनको आराम मिलता है। और माता रानी की कृपा से और दादाजी की कृपा से, बर्फानी दादा जी की कृपा से, आशीर्वाद से उनको ये रोग का जो है उसका निदान होता है। लोगों को कल्याण के लिए यहाँ पर सभी लोग भिड़ रहते हैं। और यहाँ पे आश्रम समिति के जो हमारे अध्यक्ष हैं आदरणीय राजेश मारू जी, उनके निर्देशन में, उनके नेतृत्व में पूरी टीम यहाँ पर काम करती है। यहाँ पे रात के खीर प्रसाद का वितरण किया जाता है। रात भर यहाँ पर लोग आके जगते हैं और उसके बाद सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में इसका वितरण होता है, जिसमें श्वास से संबंधित जो तकलीफ है लोगों की, वो यहाँ पर दवाई साथ में खीर के डाल के दी जाती है, जिससे यहाँ बहुत से लोगों को खाली छत्तीसगढ़ भारत में नहीं विदेश में लोगों को लाभ मिला है। तो दूर दूर से लोग आते हैं। यहाँ 25 से 30 हज़ार के बीच की यहाँ पे लोगों की जो है भक्तों की भावनाएं जुड़ी हुई है, जो रोज़ एक दिन आते हैं और यहाँ पर अपने आस्था से जो दवाई लेते हैं खीर के साथ में, जिससे उनको आराम मिलता है। और माता रानी की कृपा से और दादाजी की कृपा से, बर्फानी दादा जी की कृपा से, आशीर्वाद से उनको ये रोग का जो है उसका निदान होता है। लोगों को कल्याण के लिए यहाँ पर सभी लोग भिड़ रहते हैं। और यहाँ पे आप 3 साल से आ रहा है। अस्थमा का बहुत ज़्यादा शिकायत थी, वो एकदम ठीक है। लेकिन वो इसलिए कि आज मतलब वो पूछ रहा था, तब मेरे को मालूम पड़ा कि वो पूछ रहा था कि भैया अब दवा लूँ कि नहीं लूँ। उनको किसी ने बता दिया था 3 साल लेना है। मैंने कहा नहीं, साल भर में एक बार अगर लेना चाहो तो आपको तकलीफ है नहीं है आप ले सकते हो, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। कहाँ पूर्णिमा है। बर्फानी आश्रम पताल भैरवी मंदिर में बर्फानी दादाजी की कृपा से, माता रानी की कृपा से यहाँ पे रात के खीर प्रसाद का वितरण किया जाता है। रात भर यहाँ पर लोग आके जगते हैं और उसके बाद सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में इसका वितरण होता है, जिसमें श्वास से संबंधित जो तकलीफ है लोगों की, वो यहाँ पर दवाई साथ में खीर के डाल के दी जाती है, जिससे यहाँ बहुत से लोगों को खाली छत्तीसगढ़ भारत में नहीं विदेश में लोगों को लाभ मिला है। तो दूर दूर से लोग आते हैं। यहाँ 25 से 30 हज़ार के बीच की यहाँ पे लोगों की जो है भक्तों की भावनाएं जुड़ी हुई है, जो रोज़ एक दिन आते हैं और यहाँ पर अपने आस्था से जो दवाई लेते हैं खीर के साथ में, जिससे उनको आराम मिलता है। और माता रानी की कृपा से, दादाजी की कृपा से, बर्फानी दादा जी की कृपा से, आशीर्वाद से उनको ये रोग का जो है उसका निदान होता है। लोगों को कल्याण के लिए यहाँ पर सभी लोग भिड़ रहते हैं। और यहाँ पे आश्रम समिति के जो हमारे अध्यक्ष हैं आदरणीय राजेश मारू जी, उनके निर्देशन में, उनके नेतृत्व में पूरी टीम यहाँ पर काम करती है। कितने सालों से आ रहे हैं? पहली बार आए। कैसा लगा आपको दवाई? बढ़िया है। जानकारी कैसे प्राप्त हुई इसके बारे में? कल पेपर में देखे थे, उसके पहले जानते थे कि यहाँ पे शरद पूर्णिमा के दिन मिलता है दवाई अस्थमा सांस वालों के लिए, पर आज पहली बार। अपना नाम बताएं। युवराज में साहब। खीर बांटने का काम 1994 से निरंतर, कोरोना काल में भी हमने खीर बांटी। और शरद पूर्णिमा का दिन इसलिए महत्वपूर्ण रह जाता है कि
चंद्रमा आज के दिन पृथ्वी के सबसे नज़दीक रहे और उसकी जो किरणें पड़ती है वो अमृत तुल्य रहे और ये रात भर प्रोग्राम जागरण का है, तो दवा जल्दी सर्कुलेट हो जाए, बॉडी हीट होती है रात भर जागने से, दवा खाने से जल्दी सर्कुलेट हो जाती है। और 1000 आदमियों से हमने ये अभियान चालू किया, जो लगभग 30,000 आदमी का लक्ष्य आ चुका है और वो लक्ष्य की पूर्ति हम कर रहे हैं। देखा गया लोगों में इतनी आस्था है कि लोग दूर 3 साल से आ रहे हैं, अस्थमा का बहुत ज़्यादा शिकायत थी, वो एकदम ठीक है। लेकिन वो इसलिए कि आज मतलब वो पूछ रहा था, तो मेरे को मालूम पड़ा कि वो पूछ रहा था कि भैया अब दवा लूँ कि नहीं लूँ। उनको किसी ने बता दिया था 3 साल लेना है। मैंने कहा नहीं, साल भर में एक बार अगर लेना चाहो तो आपको तकलीफ है नहीं है आप ले सकते हो, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। कहाँ से आते भैया दवाई लेने के लिए? अब दवाई लेने के लिए भी ऑल इंडिया बोल दो, महाराष्ट्र से भी आए हैं, झारखंड से भी आए हैं, बिहार से भी आए हैं, मध्य प्रदेश से भी आए हैं और छत्तीसगढ़ के लगभग हर जगह से है। ठीक, अपना नाम बताएं। राजेश मारू।